नमस्कार, किरण's रेसिपी में आपका स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आपसे लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिली पनीर। आइए देखते हैं चिली पनीर बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। 1 बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर, 1 बड़ा चम्मच तेल, 1 बड़ा चम्मच टमाटो सॉस, 1 बड़ा चम्मच चिली सॉस, 1 बड़ा चम्मच सोया सॉस, 400 ग्राम पनीर, 1 छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच सिरका, 1 चम्मच अदरक और लहसुन का बारीक कटा हुआ, नमक स्वादानुसार, 1 बड़ी शिमला मिर्च, उसको आप इस तरीके से क्यूब शेप में काट लें मोटा मोटा, और प्याज, 1 बड़ा प्याज भी काट लें, उसकी आप स्लाइस अलग अलग कर लें ऐसे, और 2 हरी मिर्च पतली लंबी कटी हुई। आइए अब हम चिली पनीर बनाना शुरू करते हैं। ये हमने 400 ग्राम पनीर ले लिया है। इसके लिए हम सबसे पहले एक बड़ा बाउल ले लेंगे। बाउल ले लें आप ऐसे। पनीर को हम इस बाउल में डाल देंगे। अब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर डाल लें आप इसमें, और थोड़ा सा बचा लें। और थोड़ा हम इसमें नमक डालेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा। काली मिर्च, चुटकी भर काली मिर्च डालेंगे। इस कॉर्नफ्लोर को हम पनीर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लें आप, धीरे धीरे। पनीर में जो थोड़ा बहुत पानी होता है वो कॉर्नफ्लोर की वजह से सूख जाएगा अच्छे से इसमें। आप भी कॉर्नफ्लोर को पनीर में ऐसे ही मिक्स कर लें। आइए अब हम पनीर को सेक लेंगे। पनीर को सेकने के लिए हमने गैस में पैन रख लिया है। पैन में थोड़ा तेल डाल दिया है, और इस पनीर के टुकड़ों को हम इसमें डाल देंगे। पनीर के टुकड़ों को आप कॉर्नफ्लोर में अच्छे से लपेट लें। गैस को हम सिम कर देंगे, और सिम पर हम इसे दोनों तरफ हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब हम इन पनीर के टुकड़ों को पलट लेंगे। पलट लें आप इनको अच्छे से। आप देख सकते हैं एक तरफ अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। सबको हम ऐसे ही पलट लेंगे, और दोनों तरफ इनको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लें। दूसरी तरफ भी हम इनको ऐसे ही सेक लेंगे। अब आप देख सकते हैं पनीर हमारा दोनों तरफ से हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है, अच्छे से सिक गया है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट ले लेंगे आप, उसमें इनको निकाल लें। पनीर को हमको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का गोल्डन ब्राउन करना है। आप चाहें तो पनीर के लंबे पीसेस भी कर सकते हैं। आप भी ऐसी पनीर को एक प्लेट में निकाल लें। आइए अब हम चिली पनीर के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। गैस में हमने कढ़ाई रख दी है, गैस को ऑन कर दिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। इसमें अब हम ये तेल डाल देंगे बचा हुआ, जो हमने बचा कर रखा था। ये डाल दें आप। तेल को गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन, ये बारीक कटा हुआ। भून लेंगे इसको थोड़ा। गैस को हम सिम कर देंगे। अदरक और लहसुन अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च डाल लें आप। हरी मिर्च को भी भून लेंगे। हरी मिर्च भी हमारी भून गई है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज डाल दें आप। प्याज को भी भून लेंगे।
प्याज को हम 1 मिनट भूनेंगे बस, बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। अब आप देख सकते हैं प्याज का हल्का सा रंग चेंज हो गया है। अब हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। अब हम सिम पर प्याज और शिमला मिर्च को 1 से 2 मिनट तक भून लेंगे अच्छी से। बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है इन्हें। 2 मिनट हो गए हैं, हिला लेंगे हम इसको। आप देख सकते हैं शिमला मिर्च भी हल्की नरम हो गई है। इसमें हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर, सिरका, सोया सॉस, टमाटो सॉस, चिली सॉस, और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस को अब हम थोड़ा बढ़ा लेंगे, मीडियम पर कर लेंगे और इसको भून लेंगे अच्छी से। डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर का घोल। ये कॉर्नफ्लोर जो हमने बचा लिया था, इसमें हम पानी डाल के इसका घोल बना लेंगे। आप इसको ठंडे पानी में घोल लें। घोल लें आप इसको अच्छी से। और आप एक बात का ध्यान रखें, कॉर्नफ्लोर को हमेशा आप ठंडे पानी में ही घोलें। आप देख सकते हैं अच्छे से घुल गया है, इसमें एक भी गुठलियाँ नहीं है। अब हम इसको डाल देंगे इसमें। और इसको लगातार चलाते हुए हम 2 मिनट और पकाएंगे। लगातार चला लें आप इसको। गैस को हम सिम कर देंगे। सिम पर ही हम इसको लगातार चलाते हुए 1 से 2 मिनट और पकाएंगे। आप इसको लगातार चलाते रहें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी बीच में। 2 मिनट हो चुके हैं, इसको हिला लेंगे हम और अच्छी से। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक डाल लें आप इसमें थोड़ा। नमक आप इसमें बहुत ज़्यादा ना डालें, क्योंकि चटनी में भी हमारा हल्का नमक होता है, तो आप नमक आप स्वादानुसार डाल लें। अब हम इसमें पनीर के टुकड़े डाल देंगे। पनीर डाल लें आप इसमें। आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी अच्छी गाढ़ी हो गई है। 2-3 मिनट हो गए हैं। अब हम इसको एक बार अच्छी से और हिला लेंगे। अच्छे से हिला लें आप इसको। देखते हैं मसाला हमारे पनीर में अच्छे से मिक्स हो गया है। चिली पनीर बनकर तैयार है। गैस को अब हम बंद कर देंगे। गैस को बंद कर दें आप, और इसको हम किसी बाउल या प्लेट में निकाल लेंगे। एक प्लेट ले लें आप, ऐसे प्लेट में निकाल लेंगे हम इसे। आप भी चिली पनीर को ऐसी प्लेट में निकाल लें। गर्मा गर्म चिली पनीर बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसके ऊपर हरे प्याज के पत्ते भी डाल सकते हैं, ऐसे बारीक काट करके। बारीक काट लिया प्याज के पत्तों को और उसको डाल दें इसके ऊपर।
गर्मा गर्म चिली पनीर बनकर तैयार है। आप भी इसको ज़रूर बनाएं। इसको बनाना बहुत आसान होता है और ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। और अधिक रेसिपी जानने के लिए आप हमारे चैनल से भी जुड़ सकते हैं। आप अपना अनुभव किरण सी रेसिपी पर शेयर करना ना भूलें।